हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। गाइस यहाँ पर थंबनेल देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गाइस, क्या आपके पास भी सैमसंग का गैलेक्सी F36 डिवाइस है? जी गाइस, अगर आपके पास भी सैमसंग का F36 डिवाइस, लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड है कम आ रहा है, आ रहा है, कैसे ठीक करें। गाइस यहाँ पर मैं इस को 100% है फिक्स कहूँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक के दौरान से यहाँ पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन डेवलप के लेके आते रहते हैं। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। आपका सवाल है, आपका रीजन कुछ भी हो सकता है। जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है स्पीकर में साउंड है कम आ रहा है, आ नहीं रहा है। किसी भाई का सवाल हो सकता है कि भाई हमारा मोबाइल पानी में चला गया, स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें। किसी भाई का सवाल है स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसके वजह से साउंड है कम आता है। कोई भी सवाल हो टू जेड, आपको इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। सबसे पहली बात तो आपको आना है सेटिंग के अंदर। जैसे सेटिंग में आओगे, थोड़ा सा आपको नीचे आना है। सबसे नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा आपको सॉफ्टवेयर अपडेट का। जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई अपने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में साउंड है कम आ रहा है, आ नहीं रहा है। गाइस यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, अगर अपडेट करने के बाद कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, कभी कभी होता है क्या, सैमसंग के डिवाइस में जनरली अपडेट के साथ साथ कभी कभी बग आए थे, जिसको इस समय काफ़ी सारे इशू देखने के लिए मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद स्पीकर में साउंड है कम आ रहा है, आ नहीं रहा है, आपको नेक्स्ट अपडेट का ही वेट करना पड़ेगा, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रिलीज करेंगे। उसमें आपके बगें प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएंगे। ये एक सॉफ्टवेयर इशू होता है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही फिक्स हो जाएगा। देन आपको उसके ऊपर एक ऑप्शन दिखाई देगा एसेबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा हेयरिंग एनहेंसमेंट का, इस पर आपको क्लिक करना है। सबसे नीचे आ जाना है। यहाँ पर आपको अगर स्पीकर में प्रॉब्लम है, सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा फ़ोन स्पीकर का, उस पर आपको चेक करना है वो लेफ्ट है कि राइट है कि बीचों बीच में है। अगर लेफ्ट या राइट दिखाई दे रहा है आपको तो बीचों बीच में कर देना है। प्रॉपर तरीके से आपके स्पीकर में साउंड है आने लगेगा। अब बहुत सारे लोगों का सवाल होगा भाई हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा हुआ है, बीचों बीच में फिर भी साउंड है कम आ रहा है, आ नहीं रहा है। तो गाइस यहाँ पर आपको करना क्या है, एक बार लेफ्ट या राइट कर देना। जैसे ही लेफ्ट या राइट करोगे दोबारा से बीचों बीच में लगा देना। कभी कभी साउंड है ऑटोमेटिक रुक जाता है, वो प्रॉपर तरीके से आने लगेगा जैसे आप इसे अपडेट कर दोगे, हिला दोगे तैसे ही। देन आपको जाना है बैक। जैसे ही बैक आओगे, अब बहुत सारे लोगों का सवाल था हमारा डिवाइस है पानी में चला गया या मोबाइल में पानी भर चुका है, कैसे निकाला है। देन आपको किसी भी एक ब्राउजर पे चले जाना है। जैसे आप किसी एक ब्राउजर पे आओगे, यहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे सर्च करोगे आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर। देन आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही टैप करोगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। देन आपको स्क्रॉल करके ऊपर करना है। यहाँ पर आपको एक वाटर से निकलता हुआ बॉक्स दिखाई देगा, इस पर इसका आपको टैप करना है। जैसे ही टैप करोगे यहाँ पर आपको ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं, क्योंकि हम गूगल पर हैं तो आपको ऐड को हटा देना है। जैसे इस बॉक्स पर टैप करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी भरा हो ये निकाल कर फेंक देगा। चलिए हम इस पर एक बार क्लिक करते हैं। तो जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया काफ़ी लाउड साउंड हुआ। आपको लगातार 20-20 सेकंड तक 2-3 बार चला देना है। धूल मिट्टी वाटर वगैरह कुछ भी भरा हो निकाल कर फेंक देगा, आपका स्पीकर क्लीन एंड साफ हो जाएगा। उस कंडीशन में प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। पता नहीं मुझे आपको साउंड आया होगा कि नहीं आया होगा, क्योंकि मुझे नहीं आया, क्योंकि मेरे डिवाइस में लगा हुआ है माइक। अब मैं एडिटिंग करूँगा तभी मुझे मालूम पड़ेगा, बाई चांस नहीं आया हो तो आपको इसी पे टैप करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देगा, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक के दौरान से यहाँ पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू सो मच। आज की वीडियो में बस इतना ही।